देखिए कल का डेट में आंधी तूफान आने की वजह से पूरा दिया है कारकेट को फोड़ के खेत में कर दिया गया है। कल जो है नालंदा जिला में पूरा तबाही मचा कर रख दिया गया। आप देख सकते हैं इतना जोर झटका लगाया है फार्म को, बहुत नुकसान कर दिया।